राजस्थान के 10 सबसे बड़े रेलवे स्टेशन जिन्हें देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। नंबर 10, बीकानेर जंक्शन। राजस्थान के नॉर्थ वेस्ट कोने पर बसे बीकानेर का ये रेलवे स्टेशन न सिर्फ एक ट्रांसपोर्ट हब है बल्कि अपने आप में एक हिस्टोरिक लैंडमार्क भी है। बीकानेर जंक्शन को देखकर पहली नजर में आपको लगेगा कि आप किसी पुराने राजमहल में आ गए। पुरानी वास्तुकला, लाल पत्थरों की बिल्डिंग और वो रॉयल फील। यहाँ से हर रोज सैकड़ों ट्रेनें गुजरती हैं जो जैसलमेर, जोधपुर, दिल्ली, हावड़ा जैसे कई बड़े शहरों से जुड़ी हुई हैं। नंबर 9, अजमेर जंक्शन। अजमेर जंक्शन राजस्थान का एक बेहद बिजी और इमोशन से जुड़ा रेलवे स्टेशन है। यहाँ का प्लेटफॉर्म सुबह से रात तक लोगों की आवाजाही से भरा रहता है। कोई ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह जाने वाला, कोई पुष्कर की पवित्र झील देखने वाला, तो कोई कॉलेज स्टूडेंट्स का ग्रुप टूर। स्टेशन में आपको हर कोने पर एक किस्म की मोहब्बत और एक स्पिरिचुअल फीलिंग मिलती है और साथ में गर्म समोसे और कुल्हड़ वाली चाय। नंबर 8, कोटा जंक्शन। कोटा नाम सुनते ही आपके दिमाग में कोचिंग सेंटर, नीट जी की तैयारी और लाखों स्टूडेंट्स की दुनिया घूमने लगती है। और कोटा जंक्शन उसी दुनिया का मेन डोर है। ये स्टेशन एक ऐसा इमोशनल जोन है जहां कई स्टूडेंट्स पहली बार अकेले ट्रेन से आते हैं सपनों के बोझ और टिफिन बॉक्स के साथ। स्टेशन बड़ा है, भीड़ भरा है, लेकिन सफाई, ट्रेन टाइमिंग और प्लेटफॉर्म फैसिलिटीज के मामले में ये टॉप क्लास है। नंबर 7, भरतपुर जंक्शन। भरतपुर का नाम सुनते ही याद आती है घना पक्षी विहार और खूबसूरत झीलें, लेकिन भरतपुर जंक्शन भी कुछ कम नहीं है। ये स्टेशन दिल्ली कोटा रूट पर आता है और यहाँ से रोजाना कई मेन लाइन ट्रेनें गुजरती हैं। स्टेशन छोटा जरूर है लेकिन सुपर एक्टिव है, बिल्कुल अपने दोस्तों वाले ग्रुप के उस शख्स की तरह जो शांत दिखता है लेकिन काम का हर पेंच उसी के पास होता है। नंबर 6, उदयपुर सिटी स्टेशन। अब बात करते हैं सबसे रॉयल स्टेशन की, उदयपुर सिटी स्टेशन। लेक सिटी कहे जाने वाले इस शहर का रेलवे स्टेशन बिल्कुल उस शहर की तरह ही रॉयल और सुंदर है। प्लेटफॉर्म्स पे मार्बल का टच, वॉल्स पर आर्ट्स और स्टेशन की सफाई, सब कुछ देखने लायक होता है। यहाँ से दिल्ली, जयपुर, अहमदाबाद जैसी जगहों के लिए सीधी ट्रेनें जाती हैं। नंबर 5, जोधपुर जंक्शन। जोधपुर मतलब ब्लू सिटी और थार के रेगिस्तान का गेटवे। जोधपुर जंक्शन एक मेजर रेलवे स्टेशन है जहां से न सिर्फ राजस्थान बल्कि गुजरात, दिल्ली और महाराष्ट्र तक की सीधी ट्रेनें मिल जाती हैं। अगर आप पहली बार इस स्टेशन पे आ रहे हैं तो ध्यान रखिए, स्टेशन के ठीक सामने वाली चाय की दुकान पे एक अदद मसाला चाय पीना मत भूलिएगा, क्योंकि वो चाय आपको जोधपुर की गर्मजोशी का पहला स्वाद देती है। नंबर 4, अलवर जंक्शन। दिल्ली और जयपुर के बीच बसे अलवर का ये रेलवे स्टेशन एक स्ट्रेटेजिक पॉइंट की तरह है। ये ना बहुत बड़ा है न बहुत छोटा, लेकिन ट्रैफिक में और ट्रेनों की डाइवर्सिटी में ये टॉप में आता है। खास बात ये है कि यहाँ से थर्ड टियर से लेकर जनरल तक हर क्लास का ट्रैवलर सफर करता है। नंबर 3, जयपुर जंक्शन। अब आते हैं राजस्थान की राजधानी जयपुर और उसका रॉयल स्टेशन जयपुर जंक्शन। ये स्टेशन इतना बड़ा है कि इसमें घूमते हुए आपको एक छोटा सा टूर मिल जाता है। फूड स्टॉल्स, हैंडीक्राफ्ट्स की दुकानें, एस्केलेटर्स, इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्ले और ट्रेनों की लाइन। यहाँ से पूरे देश के लिए ट्रेनें जाती हैं, चाहे वो मुंबई हो, दिल्ली, चेन्नई या कोलकाता। नंबर 2, सवाई माधोपुर जंक्शन। नाम सुनते ही रणथंभौर नेशनल पार्क की याद आती है। बिल्कुल सही पकड़े हैं। सवाई माधोपुर जंक्शन सिर्फ एक स्टेशन नहीं है, ये वाइल्ड लाइफ एडवेंचर का मेन एंट्री पॉइंट है। यहाँ स्टेशन की दीवारों पर टाइगर की पेंटिंग्स, जंगल थीम और ग्रीन कलर की स्कीम इसे सबसे अलग बनाती है। स्टेशन ऐसा लगता है जैसे किसी जंगल सफारी के रिसोर्ट में आ गए हों। नंबर 1, जयपुर गांधीनगर रेलवे स्टेशन। अब आप सोच रहे होंगे कि जयपुर का जंक्शन तो ऊपर आ चुका है, तो ये कौन सा स्टेशन है? तो जनाब, ये है जयपुर गांधीनगर रेलवे स्टेशन, जो न सिर्फ राजस्थान का बल्कि भारत का पहला ओनल वुमन रन रेलवे स्टेशन है। यानी यहाँ की हर एक पोस्ट स्टेशन मास्टर से लेकर टिकट काउंटर तक महिला स्टाफ के पास है, और ये बात इसे और भी खास बनाती है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत